नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर प्रशांत सक्सेना है। मैं मैक्स स्मार्ट सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में एक पल्मोलॉजिस्ट हूँ। आज मैं आपसे खांसी के बारे में बात करूँगा, और खांसी वो भी क्रोनिक कफ। खांसी आमतौर पे हमारे लिए फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि खांसी से हम अपने गले को क्लियर कर सकते हैं। गले के अंदर कोई फॉरेन बॉडी हो या गले में कोई भी इरिटेशन हो, उसको हम वॉलंटरली या इनवॉलंटरली खांसी करके निकाल सकते हैं। खांसी आमतौर पर कम समय के लिए होती है, लेकिन कभी कभी खांसी जो है 2 या 3 हफ्ते से ज़्यादा भी चल सकती है। अगर ऐसा होता है तो इसको हम क्रोनिक कफ बोलते हैं। क्रोनिक कफ जो होता है उसको हमें लाइटली नहीं लेना चाहिए। क्रोनिक कफ क्योंकि किसी गंभीर बीमारी के लक्षण भी हो सकते हैं। आमतौर पे क्रोनिक कफ जो होता है लंग्स की सूजन या लंग्स के इन्फेक्शन से होता है, लेकिन इसके अलावा इसके और कारण भी हो सकते हैं। खांसी के कारणों को अगर देखें तो इसमें मुख्य कारण जो है खांसी के, वो साइनोसाइटिस या पोस्ट नेजल ड्रिप होना, लंग्स की बीमारी होना जैसे कि एस्थमा, सीओपीडी, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। कुछ पेशेंट्स में दवाई लेने की वजह से भी, जो कि ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ होती है उसकी वजह से भी खांसी हो सकती है, और कुछ लोगों में पेट की दिक्कतों की वजह से भी लंबी खांसी हो सकती है। खांसी के कुछ कम मामूली कारण भी हैं, जिसमें कि पेट में कीड़ों का इन्फेक्शन होना, लंग कैंसर होना, टीबी या कोई भी क्रोनिक इन्फेक्शन होना बॉडी के अंदर। इसके अलावा लंग फाइब्रोसिस और कुछ और बीमारियां होती हैं जिसमें क्रोनिक कफ हो सकता है। इससे ये पता लगता है कि हमें जानना बहुत ज़रूरी है कि क्रोनिक कफ के कारण क्या हैं और क्रोनिक कफ के लिए हमें क्या करना चाहिए। खांसी के अलावा कभी कभी शरीर में कुछ और साइन सिम्टम्स भी हो सकते हैं, जैसे कि नाक बंद होना, छींकें आना, पेट में जलन होना, खट्टी डकारें आना, कान बंद हो जाना, बार बार सर में दर्द होना, और कुछ गंभीर सिम्टम्स भी होते हैं जैसे खांसी के साथ ब्लड आना, या फिर फीवर लंबा चले खांसी के साथ, या वेट कम हो और हमेशा कमजोरी हो। ऐसे सिम्टम्स को हमेशा गंभीरता से लेना चाहिए और तुरंत अपने डॉक्टर को चेकअप कराना चाहिए। इसलिए हमें अगर क्रोनिक कफ की हमें शिकायत है तो तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अगर हम डॉक्टर के पास जाएंगे तो आमतौर पर डॉक्टर्स कुछ जनरल इन्वेस्टिगेशन करते हैं, जैसे कि कुछ सिंपल ब्लड टेस्ट हो गए, चेस्ट एक्सरे हो गए, साइनस के एक्सरे हो गए। इसके अलावा डॉक्टर्स आपको कुछ स्पेशल टेस्ट भी बोल सकते हैं, जैसे कि एंडोस्कोपी हुआ, या सीटी स्कैन करना हुआ, या फिर ब्रोंकोस्कोपी भी करी जा सकती है। इन टेस्टों से हमें पता लगता है कि कफ जो है, जो क्रोनिक कफ है, वो किस कारण की वजह से है। इसके बाद रही इलाज की बात। इलाज क्रोनिक कफ का बीमारी के ऊपर निर्भर करता है कि किस बीमारी से क्रोनिक कफ हमें हो रहा है। क्रोनिक कफ अगर साइनस की वजह से है तो हमें साइनस का इलाज किया जाता है। पेट की दिक्कत की वजह से है तो जनरली एंटासिड्स और पेट की जलन को शांत करने की दवाइयाँ दी जाती हैं। अगर लंग्स की बीमारी है तो आपको डॉक्टर नेबुलाइजर्स, एंटीबायोटिक्स, इनहेलर्स या कई तरह की एंटी एलर्जीज भी दे सकते हैं। इसके अलावा लंग्स का जो ट्रीटमेंट है वो कभी कभी लंबा भी होता है, इसलिए याद रखना है कि आपको डॉक्टर्स के फॉलोअप में रहना है। और डॉक्टर्स अगर आपको आपके लंग्स के टेस्ट कराने को बोलते हैं या पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट कराने को बोलते हैं तो उनको आपको रेगुलरली कराना है। कुछ जनरल टिप्स मैं देना चाहता हूँ, जो कि अगर किसी को क्रोनिक कफ है तो वो उसका पालन करें। जैसे कि रात में कभी भी कॉफ़ी और चाय सोने से पहले नहीं पीनी चाहिए। अल्कोहल और सिगरेट कभी भी रात के वक्त नहीं लें, क्योंकि ये पेट की दिक्कत पैदा कर सकते हैं और सांस की दिक्कत पैदा कर सकते हैं। रात के टाइम आप कोशिश करें कि लाइट खाना लें, बहुत पेट भर के खाना नहीं खाना चाहिए कभी भी, इससे हमें खांसी की दिक्कत हो सकती है। मिर्च, मसाले, तली हुई चीज़ें, अचार, खटाई, इसका सेवन हमें कम करना चाहिए। अगर बार बार खांसी या खराश हो रही है तो गर्म पानी की भाप लेने से या गर्म पानी के गरारे करने से इसमें आराम मिलता है। थोड़ा थोड़ा पानी पीने की कोशिश करें जिससे कि मुंह सूखा ना रहे, उससे भी हमें खांसी में आराम मिलेगा। कुछ लोगों में बार बार गले में खराश रहती है तो ऐसे व्यक्ति कफ लॉजेंजेस या कफ के लिए टॉफीज आती हैं वो ले सकते हैं, जिसको वो गले में रख के उससे उनको आराम मिल सकता है। इसके अलावा अगर नेजल स्प्रे है इस्तेमाल जो करते हैं, जिनकी नाक बंद रहती है या बार बार नाक से पानी आता है, वो अपने साथ नेजल स्प्रे भी कैरी कर सकते हैं। याद रखें कि लंग्स की जो दवाइयाँ हैं, इमरजेंसी मेडिसिन हैं, जो रेगुलर मेडिसिन, वो हमेशा अपने साथ रखें, क्योंकि कभी भी खांसी का अटैक आ सकता है और आपको दिक्कत हो सकती है। अगर आप आउटडोर्स में जाके आपको खांसी ज़्यादा आती है तो कोशिश करें कि मास्क पहनें। आजकल कई तरह के मास्क उपलब्ध हैं, जैसे कि N95 या N99 मास्क, जिनको आप पहन के मेट्रोज में, बसेज में या जहाँ भी पोल्यूटेड एनवायरनमेंट है वहाँ पे जा सकते हैं, जिससे कि आपको अटैक एकदम से खांसी का या सांस का ना पड़े।